आदाब नाज़रीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। तेलंगाना हुकूमत ने बच्चों के लिए खतरनाक साबित होने वाली खांसी की सिरप्स पर पाबंदी आयद कर दी। तेलंगाना हुकूमत ने बच्चों के लिए खतरनाक साबित होने वाली खांसी की दवाइयों पर बड़ा फैसला किया है। 2 इजाफी सिरप्स रिलीफ और रेस्पी फ्रेश टीआर रियासत में ममनू करार दी गई हैं। पहले ही कोल्ड्राफ शरबत की फरोख्त पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जा चुकी है और दवा के कंट्रोल महकमे ने नए सिरप्स की फरोख्त फौरी तौर पर रोकने के अहकाम जारी कर दिए हैं। महकमा सेहत ने वालिदैन से अपील की है कि बच्चों में नज़ला या खांसी की सूरत में फौरी और बेतरतीब दवाएं इस्तेमाल न करें, बल्कि मुनासिब और महफूज तदाबीर अपनाएं। बच्चों को 2 साल से कम उम्र में किसी भी खांसी की दवा देने से गुरेज करें और 5 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए सिर्फ इमरजेंसी की सूरत में ही दवा इस्तेमाल करें। माहिरीन का कहना है कि गैर ज़रूरी दवाएं बच्चों की जान के लिए खतरनाक साबित हो सकती हैं। वालिदैन को चाहिए कि बच्चों की सेहत और हिफाजत के लिए सिर्फ डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक दवाएं इस्तेमाल करें। तेलंगाना हुकूमत की यह हिदायत बच्चों के महफूज मुस्तकबिल और वालिदैन की ज़हनी सुकून के लिए इंतहाई अहम है। ब्यूरो रिपोर्ट, रोज न्यूज़। आज की स्पीड रोज न्यूज में बस इतना ही। मिलते हैं अगली न्यूज में।